सो गाइस आज कछुए सिस्टम में नई जान डालेंगे यानी एसएसडी इंस्टॉल करेंगे। एक पुराना लैपटॉप आया थी 4 जनरेशन हार्ड लगी हुई थी, बहुत स्लो चल रहा था। हमने एसएसडी अपग्रेड की, इन्होंने 128 GB एसएसडी लगवाई। इतनी देर में मुझे एक कॉल आ गई कि प्रिंटर चाहिए। इनका प्रिंटर हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया था, एक स्पेयर प्रिंटर लगाना था। मैं उनको ऑफिस जाके ये इंस्टॉल करके आया। वापस आने के बाद देखा तो एक और क्रोमबुक विंडो के लिए आई हुई थी, उसे विंडो पे लगाया। ये सर की C720 थी, 4128 वाली क्रोमबुक। हमने इसके अंदर विंडो इंस्टॉलेशन की। कुछ एरिया में एक भाई आते हैं, इनको गवर्नमेंट की तरफ से लैपटॉप मिला था। इसकी हालत आप देख ही सकते क्या हो चुकी थी। मैंने जब इसकी प्राइस बताई कि इसमें इतना खर्चा आएगा तो कस्टमर कहते हैं मैं वापस दे रहा हूँ, बाद में करा लेंगे। मैंने इन्हें लैपटॉप वापस किया। आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।